अनोज सर थे, उन्होंने मेरा ट्रीटमेंट किया, सब कुछ किया। वो हर दिन आते थे, मेरा चेकअप करते थे। प्राइवेट हॉस्पिटल लेके आए, बिरला हॉस्पिटल लेके आए। यहाँ हम लोगों ने अवनेश सर को दिखाया, डॉक्टर बहन हमारी ठीक हो सकती है। और बहुत बहुत धन्यवाद अवनेश सर को। लास्ट कंडीशन में सही सलामत। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अवनेश सिंह,